मुजफ्फरनगर में मंगलवार को ही मूसलाधार बारिश से जहां लोगों ने राहत की सांस ली, वहीं शहर की सड़कों ने जलमग्न होने से दिक्कतों का भी सामना करना पड़ा। कई दिन से उमस भरी गर्मी लोगों को तड़पा रही थी। मंगलवार दोपहर हुई करीब 1 घंटे की बारिश से पूरा शहर जलमग्न नजर आया। शहर के हृदय स्थली शिव चौक सहित शहर के मोहल्ला रामपुरी, गौशाला, नई मंडी, पटेल नगर, घेरखत्ती, शाहबुद्दीनपुर रोड, दक्षिणी कृष्णापुरी, नदी रोड आदि अनेक स्थानों पर पानी की निकासी न होने के कारण जल भराव की स्थिति बन गई। जल भराव के चलते कई जगह दुपहिया वाहन बंद हो गए, जिन्हें किसी प्रकार से पानी में ही खींचकर ले जाना पड़ा। बारिश के कारण काफी देर तक लोगों की आवाजाही थम गई। नन्हे मुन्ने बच्चों ने बारिश का जमकर लुत्फ उठाया। कई जगह छोटे छोटे बच्चे कागज की नाव बनाकर पानी में चलाते नजर आए।